हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ साइमन रासेल और ये मेरा नया यूट्यूब लिंक है ये रामपुर बाग से। मैं मेरा बाग को सुबह में सब कुछ देता हूँ, तो कैसे देता हूँ वो देख लीजिए। जो मेरा सॉफ्ट फूड बनता है तो वो 24 घंटा रखना पड़ता है ना, तो वो देख लीजिए तो कैसा बनता है वो। तो वो डालना पड़ता है बाग के हिसाब से। मेरा गेहूँ, छोला, बाकी सब भी डालना पड़ता है और बाजरा भी डालना पड़ता है बाकी सब से। और ये काबुली छोला भी डालना पड़ता है। इसका भी डालना पड़ता है ये। डालना पड़ता है कि 24 घंटा भीगना चाहिए ना, अच्छा होगा बाकी सेहत के लिए। राइस भी देना पड़ता है। ये जो मेरा बाग के लिए सब कुछ बन गया, तो इसको 24 घंटे भिजाने के लिए तो पानी तो देना पड़ता है ना। ये जो मेरा बाग के लिए तैयार किया, ये तो मैं तैयार हो चुका है, मैं कर लिया हूँ। तो देख लीजिए। मैं 24 घंटा भिजने का बाद तो इसका पानी निकलना मतलब पड़ता है। जो पानी रहेगा तो इसमें जो इसका पानी रहता है तो वो देखना पड़ता है, क्योंकि बात होता है। एक्स्ट्रा पानी कैसे निकलता है देखिए। पहले एक सूखा कपड़ा लीजिए, तो इसको जमीन पर मतलब डालिए। इसको मतलब सब कुछ को जमीन पर लिटा के बिछा दीजिए। हेलो, कपड़े में डालने के बाद उसको अच्छे से लगा लीजिए। फिर देखिएगा कैसे सूख जाएगा। देखिए ये वाला, देखिए ये सूख गया। ये देखिए कैसे सूख गया। तो इसमें थोड़ा पानी रहने से तो बाज के लूज मोशन के लिए खतरा हो सकता है, तो एक भी पानी नहीं रहना चाहिए। तो इसको सुखा के उठा लीजिएगा। ये जो मेरा सब कुछ यहाँ पर डाल रहा हूँ, तो इसमें क्या क्या लगता है वो देख लीजिए। सब कुछ में ये जो सनफ्लावर ऑयल है, एक से भी दे दीजिए। सनफ्लावर ऑयल जो दिया तो इसमें विटामिन ए डी है, वो बाल के सेहत के लिए अच्छा है। तो इसको रगड़ने के लिए बाद वो 4-5 फोटा विनेगर दे दीजिए। 4-5 फोटा बस। तो ये बाल के सेहत के लिए अच्छा भी है विनेगर। और देने के बाद विनेगर तो ये सब फूड ज़्यादा देर खराब भी नहीं होता है। ये जो मेरा सीड से ये 6-7 मतलब दाना है, तो ये सभी बार नहीं खाता है, तो ये जो मोटा मोटा दाना बच जाता है तो ये मैं दूसरा बार को दे देता हूँ। ये मेरा बद्री के कॉलोनी में चला गया।
सो गाइस अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिए ना, और मेरा चैनल को मतलब लाइक भी कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन होगा तो उसको दबा दीजिएगा, तो आगे